अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज आप लोगों को बताने वाले हैं कि सिर्फ 3 चम्मच शलजम का सूप सीने की जकड़न में आराम देगा। खास कर अगर आप थक गए हैं तो डॉक्टर बल्किस का ये बताया हुआ टोटका लाजमी आजमाएं। शलजम सर्दियों में आने वाली खुश रंग सब्जी है। शलजम में बेशुमार मदनियात और विटामिन पाए जाते हैं, जिसमें फाइबर, फोलेट और बी विटामिन के अलावा मैग्नीशियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम, आयरन, कैल्शियम, कॉपर, फास्फोरस और ओमेगा 3 फैटी एसिड्स और प्रोटीन वगैरह भी शामिल होते हैं। आज आप लोग को ये शलजम का सूप बनाने का तरीका बताते हैं, जिसको पीने से ये सूप सीने और गले की तकलीफ़ में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इसका सिर्फ 3 दिन इस्तेमाल करके आप लोग इस अमराज से निजात हासिल कर सकते हैं। इसको बनाने के लिए हमें चाहिए 1 चुटकी मेथी दाना, सना मक्की के 7 अदद पत्ते, 1 चुटकी काली मिर्च का पाउडर, 4 जो है लहसुन के दरमियानी साइज़ के प्याज के टुकड़े, इसके अलावा 2 अदद शलजम, 1 चुटकी लौंग का पाउडर और हस्बे जायका नमक। इन तमाम चीज़ों को आधा लीटर पानी में डालकर अच्छी तरह पका लें और ठंडा करने के बाद ब्लेंडर कर रख लें और दोपहर के वक्त पिएँ। इसके फ़ौरी बाद पानी बिल्कुल ना पिएँ। ये सूप बच्चों और बड़ों के लिए मुफीद है और इसको सिर्फ 3 चम्मच पीना ही काफ़ी होता है। इन्फॉर्मेटिव वीडियो दूसरे तक लाजमी शेयर करें ताकि इसका फ़ायदा हो सके। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।